रोजगार के लिए हमें भाषा तो हमें सीखनी ही चाहिए, क्योंकि हम जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ का लोकल भाषा हमें सीखनी चाहिए। मराठी से सिर्फ देश चलता है या मराठी से महाराष्ट्र। तो अगर नेताएं इस पे निशाना साधते हैं, आप भाषाओं पे अगर आप भड़काते हैं तो इनको भड़काना बंद कर दीजिए, क्योंकि हम आम लोग उसमें पीसते हैं। आपने रोजी रोटी की बात करी, जो लोग रोजी रोटी के लिए वहाँ जा रहे हैं मुंबई में, अगर वो मराठी भाषा उनको सीखते हैं, क्योंकि मराठी आदमी तो बिहार आके काम नहीं कर रहा है ना, बिहार यूपी का व्यक्ति महाराष्ट्र में जाके काम कर रहा है, तो वहाँ भाषा सीखने की जिम्मेदारी उन लोगों की ज़्यादा है ना। जी, सबसे पहली बात तो मैंने एक कोट बोलना चाहूँगा कि मैंने 12th क्लास में पढ़ा था, मैं आर्ट्स स्ट्रीम से हूँ, तो मैंने पढ़ा था कि भारत हमारे जो है अनेक भाषाओं में विविधताओं में एकताओं का देश है। सबसे पहले तो हमें इन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। और जहाँ तक बातें हैं कि आप कह रहे हैं कि मतलब ये रोजगार के लिए हमें भाषा तो हमें सीखनी ही चाहिए, क्योंकि हम जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ का लोकल भाषा हमें सीखनी चाहिए। इसमें कहीं ये नहीं है, दौड़ाई नहीं है कि हमें भाषा नहीं सीखनी चाहिए तो ही हम काम करेंगे, या तो नहीं सीखेंगे तो नहीं होगा काम। हम कहीं भी, दिल्ली रहे, गुजरात रहे, पुणे रहे, महाराष्ट्र, जो भी है, हमें भाषा थोड़ी थोड़ी आनी चाहिए। हाँ, लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि दबाव दे के कोई हमें भाषा सिखाए। और दूसरा, आपने भैया से पूछा था कि नॉनवेज खाने वालों को महाराष्ट्र में जो नॉनवेज खाते हैं मराठी, उनको घर नहीं दिया जाता है। तो आप सबसे पहले ये देखिए उनको घर कौन नहीं देता है। गुजराती अगर नहीं देते, दिल्ली वाले यहाँ से जाके वहाँ जिनका अपना घर है और वो नहीं देते रेंट पे मराठियों को, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत की बात है। तो इनमें पॉलिटिकल लीडर कह सकते हैं ये कि हमारे राज्य में कोई और राज्य वाले आके अगर ऐसा करे, ये बहुत मतलब आपत्तिजनक है ये बातें। लेकिन ये नहीं कि जहाँ तक कि लीडरों की बात हम कह रहे थे आपको, लीडर क्या करते हैं, भड़काऊ भाषण दे देते हैं। सभी लीडरों की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन जो भी लीडर ये करते हैं, जैसे मैंने अभी तो 3 दिन पहले देखा था न्यूज़ में, राज ठाकरे और उद्धव ठाकरे दोनों मिले थे एक स्टेज पे। नहीं पता कब से इन दोनों का नहीं हुआ था मिलन, क्या पता 21 साल बाद इन दोनों का मिलन हुआ। तो उसमें इन्होंने कहा कि हम मराठियों के लिए ही सब कुछ करेंगे, जो भी करेंगे। तो ऐसा नहीं है ना, मराठी से सिर्फ देश चलता है या मराठी से महाराष्ट्र चलता है। दो नेता आपस में अपने स्वार्थ के लिए आ सकते हैं, ठीक है, ये कहीं पे भी आ सकते हैं, बट जो लाखों लोग उनके पीछे आ रहे हैं, वो तो कुछ तो हो रहा होगा तभी तो आ रहे हैं ना। मैं उन पे भी चर्चा करता हूँ। क्या होता है कि लाखों लोगों में क्या होता है, आम आदमी इन चीज़ों में जाते हैं। कहीं भी कुछ हो, अगर कहीं भी मतलब नेताएं आते हैं तो हम आम आदमी ही जाते हैं। अगर वीआईपी जाते हैं तो उनके लिए भी, अगर कहीं कुछ हो रहा है, भाषण हो रहा है, तो उन वीआईपी लोगों के लिए भी अलग से पंडाल बना रहता है। और ये कहीं नहीं दिखा जाता है कि उस वीआईपी में सिर्फ मराठियन है। उस वीआईपी में गुजराती भी रहते हैं, दिल्ली वाले भी रहते हैं, सब वीआईपी रहते हैं, लेकिन आम लोग ही पीछे रहते हैं। तो अगर नेताएं इस पे निशाना साधते हैं, आप भाषाओं पे अगर आप भड़काते हैं तो इनको भड़काना बंद कर दीजिए, क्योंकि हम आम लोग उसमें पीसते हैं। जो मराठी या जो गुजराती या जो बिहारी मार खाता है वो हम आम लोग होते हैं।